डकार का सांस से क्या संबंध है? क्या डकार के रुकने या बढ़ने से सांस फूलता है? बिल्कुल फूलता है। डकार के कारण यदि सांस फूल रहा है तो उसे फेफड़े की बीमारी मत समझो। पहले ये समझ लो कि डकार के कारण आपका सांस फूल रहा है या ब्रेथलेसनेस हो रही है या नहीं। सांस या जो वायु आपके स्टमक में बन रही है एक्सेसिवली, आवश्यकता से अधिक जो विंड बन रही है वो सबसे पहले आपके डायाफ्राम को ही हिट करती है, क्योंकि उसी के ऊपर डायाफ्राम है। यदि डायाफ्राम को हिट करेगी तो आप जो भी सांस अंदर लोगे वो पूरी तरह से सेटिस्फैक्टरी ब्रीदिंग नहीं ले सकते। यदि सेटिस्फैक्टरी ब्रीदिंग नहीं लोगे तो उसका मतलब ही है ब्रेथलेसनेस। यहां पर आप ये नहीं कह सकते कि आपको फेफड़े की बीमारी है। फेफड़ा आपका बिल्कुल परफेक्ट है, हृदय आपका परफेक्ट है, लेकिन चूंकि स्टमक बैलून में बहुत ज़्यादा विंड का प्रेशर है, इसलिए डायाफ्राम में प्रेशर होने से आपकी ब्रेथलेसनेस हो रही है। इसीलिए इसका रिदम गड़बड़ होता है ब्रीदिंग का। और यदि ब्रीदिंग का रिदम गड़बड़ है तो आपके ब्रेन में प्रॉपर ऑक्सीजनेशन भी नहीं हो सकती। एक और यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण बात है, कभी कभी बहुत ज़्यादा प्राणायाम और बहुत तेजी से प्राणायाम करने वाले लोगों को भी आवश्यकता से अधिक डकार बनने लगती है। तो वहाँ पर भी हम ये ध्यान देंगे कि हम बहुत जल्दी और बहुत तेजी वाला प्राणायाम ना करें। कूलिंग का मतलब ठंडा वाला नहीं, मतलब बैलेंसिंग प्राणायाम करें जिसमें मन शांत और स्थिर हो, बनस्पत हाइपर होने के। ठीक है।